Okay, hi, hello everyone. Welcome to today's session of Certified Ethical Hacking by OneByte Labs. I hope you are able to hear me and able to see the screen. So, from past few days, we were not having any classes because of some internal issues and all. And today we are conducting our the next session. So I guess in the previous class, we discussed about the footprinting and reconnaissance, right? Anyone of you, let me know what we discussed in the last session. Last session, we logon ne kya discuss kiya tha? I think footprinting and reconnaissance we discussed in the last class. OSINT, yeah. So, got it. So in the last session, I informed every one of you that we'll be having a session on how to install Kali, this Parrot operating system and this one, VMware for the practical purpose and all. So what happened because of these breaks in between classes? What I am doing is I'm uploading a session where the tutorial is covered the how to install Parrot operating system and VMware in your Windows. So एक tutorial video है जो कि मैंने record कर लिया है और उस video में मैंने समझाया है कैसे आप अपने Windows computer में VMware या तो VirtualBox install करके उसमें Parrot operating system कैसे install कर सकते हो. वो एक video हम लोगों ने record कर लिया है and that I will be uploading on the Google Drive. Okay, those who already installed, that's good. जिन्होंने install नहीं किया है आपके लिए एक वीडियो जो है वो अपलोड हो रहा है दैट यू कैन वॉच. व्हेन विल बी यूजिंग फुटप्रिंटिंग टूल्स, फुटप्रिंटिंग टूल्स का हम लोग पैरेट में ही यूज करने वाले हैं. दैट्स व्हाई आई एम सेइंग कि आप जब एक बार इंस्टॉल कर लोगे देन आपको क्लियर होगा कैसे इंस्टॉल करना है. ओके, इफ यू ऑलरेडी इंस्टॉल्ड देन वेट फॉर वन क्लास. Okay, ताकि सब लोग इंस्टॉल कर लें and that will then will be having a practical session on the Parrot separately. Okay, so today we are going to discuss on scanning. Okay, what is scanning? How to scan network? So as we gathered few information, right? Information about our target like content information, archive information, then subdomain information, company information, DNS information, the technology information on which the website or software is built. तो ये सारी के सारी information हम लोग को already पता चल चुके हैं. Name server के information, कहाँ server, कहाँ website hosted है उसका information. So today we will be discussing advanced information gathering process. Okay, advanced means like suppose अगर आपके पास बेसिक इंफॉर्मेशन टारगेट के बारे में अवेलेबल है देन यू नीड फ्यू मोर इंफॉर्मेशन लाइक आईपी एड्रेस, राइट? व्हाट इज आईपी फुल फॉर्म, एनी वन ऑफ यू? व्हाट इज द फुल फॉर्म ऑफ आईपी? यस, इंटरनेट प्रोटोकॉल. ठीक है, यस, इंटरनेट प्रोटोकॉल. Now, how many versions are there in of IP? Anyone? Yes, two versions: IPv4 and IPv6. And how many can of you? How many of you can tell me the difference between these? Okay. Huh. So yes. So basically, IPv4 and IPv6 is the address size of the IP address. ठीक है? IP address के दो versions हैं. IPv4, IPv6. IPv4 और IPv6 का मतलब यही है कि दोनों के address जो है वो different है. Both of the versions are having different addresses. IPv4 32 bit address का है और IPv6 128 bit
हेक्साडेसिमल एड्रेस का है। IPv4 कुछ अलग दिखता है। फॉर एग्जाम्पल Everyone of you can see the terminal here. Everyone? Okay. Now in this terminal, I will be trying to ping any website. Say that I want to ping netflix.com. What is ping command? Anyone of you? What is ping command? Yes, it will send the ICMP packets. Okay, basically, ping is a command which is, it is used to check whether a server is alive or not. Okay, ping एक ऐसा command है जिसके help से ये पता किया जाता है कि server alive है कि नहीं। Ping करना। आप में से कितने लोगों ने Facebook का एक feature के बारे में सुना होगा, पहले आता था poke करके, POKE? Anyone of you? Poke feature by Facebook. So what was that? वो क्या feature था? It was like poking someone. Okay? Yeah. Touching. Digital touch, you can say. So this ping is just like poke. Ping command is used to send a small packet of data to the server to check whether they are live or not. वो live है या down है ये check करने के लिए ping command का use होता है। अब मैं Netflix को ping करूँगा। Netflix मुझे एक response भेजेगा। उस response में मुझे मिलेंगे IP addresses और कितने समय के अंदर मुझे response मिला ये। तो मैं अगर enter press करता हूँ, तो you can see pinging netflix.com। तो ये अब time out हो रहा है। Let us just a minute. तो मैंने Netflix को ping किया and I got this particular IP address. ये ping command का by default response होता है जिसमें कि हमको IP address मिल जाता है। तो what version of IP address is this? Anyone? ये कौन सा version IP address का? Yes, it is IPv4. ये 32-bit version है. ये जो एड्रेस है ये 32-bit का एड्रेस है, ठीक है? Now, let me ping google.com. तो अब मुझे यहां पे भी सेम मिल रहा है 14215020523a, which means this is also IPv4. Let's try facebook.com. So here also same thing. Let's try someone else address. I just want to get the IPv6 address. So हम लोग किसको ping कर सकते हैं? Anyone of you any idea of any website those who uses IPv6 addresses? Amazon, okay. Okay. So basically what happening is, we are getting a response in the form of IPv4 address, ठीक है? But if you want to really check कि उनके पास IPv6 address है या नहीं, then there is one more solution here. Let me show you. We can use DNS checker. In the DNS checker, we can check IPv6 address, okay? Whether it's available or not. So मैं अगर करूँ google.com और मैं चाहता हूँ search करना, सबसे पहले www record. This www record is the IPv6 version. So let's see. So yes, Google is having this IPv6 version. Now this is 128-bit hexadecimal address. You can see hexadecimal. What is hexadecimal? Anyone of you? Yes, base 16. Correct. Correctus and numbers, and hexadecimal means like it is base 16 address. Okay. So this is the IPv6 version.
Okay. Now, we need to find out these basic information first so we are able to get the IP version 4 or IPv6. It's clear. Ab hum scanning mein discuss kar lete hain ki humko yahan karna kya hai. So, har ek website, har ek server ka ek IP address hota hai. We know that each and every website and server, they have their own IP address. Okay. It's a secondary thing that they're having IPv4 version or 6 version. It's a secondary thing. Based on the IP address, we need to scan the target and gather information such as information about the port numbers, information about the services running on ports, okay, operating system name, trace route information. Okay, now port number. Let's start from port number. What is a port? Anyone? What is a port number? Gateway, okay, application license, okay. Now just understand, a port number is a kind of you can say a door means, like, suppose, let's example that aapka jo ghar hai, your house, it will be having one door, right? The front door. Now people can come in and go out from that door, correct? Or they use windows? Absolutely not. So aapke ghar mein aane ke liye aapko apne door ka use karna hoga, darwaze ka use karna hoga, to come in and go out. Just like that, on a server, agar kisi traffic ko server ke andar aana hai ya bahar jana hai, to port number ke use se ये पॉसिबल है, ठीक है? जो भी सर्विसेज सर्वर पे रन होती हैं, सर्विसेज जस्ट लाइक एनीवन, एनी एग्जांपल्स ऑफ सर्विसेज विच रन्स ऑन अ सर्वर, लेट मी गिव यू एग्जांपल, मेल सर्विसेज, एनीवन एल्स? डीएनएस, इट्स नॉट 53, जस्ट डीएनएस, एनीवन एल्स? और कौन से सर्विसेज रन हो रहे होते हैं सर्वर पे? यस, डेटाबेस सर्विसेज, डीबी, अपाचे सर्विस, यस, एसएसएल सर्विसेज, yes, FTP, yes, correct. So yeah, last example of these few, six examples only. So ye kuch services hain jo ki server pe run hoti hain. Ab in sare services ke liye, for all of these services, we need various port numbers. इन सारे services को run करने के लिए port number का use होता है, ठीक है? जैसे कि, can anyone of you tell me what is a port number for mail server? What is the port number for mails? No. Yes, 25 is there. Correct. 25 is there. Okay. It is used for sending the mails.
और उस प्रोटोकॉल का नाम होता है SMTP, Simple Mail Transfer Protocol, okay, and it runs on port number 25, which is unencrypted, okay, and port number 465, which is encrypted. So both 25 और 465. So, ये पोर्ट नंबर जो हैं इस पे मेल सर्वर जो है वो रन होता है. सो अगर किसी सर्वर पे ईमेल सर्विसेज हैं जैसे कि जीमेल, ठीक है, या कोई भी वेबसाइट, उधर मेल आने के लिए, सॉरी मेल भेजने के लिए ये पोर्ट नंबर्स ओपन होने जरूरी हैं. ठीक है, अगर ये क्लोज हो तो क्या होगा? एनी वन ऑफ यू, व्हाट विल हैपन इफ दिस पोर्ट नंबर्स आर क्लोज? विल यू बी एबल टू सेंड मेल्स? एनी वन ऑफ यू? यस, इट वॉन्ट बी पॉसिबल टू सेंड द मेल्स. ओके, ये मेल रिसीव करने का भी अलग पोर्ट होता है, दैट विल डिस्कस लेटर ऑन. सो ये एक एरर हो जाएगा बिकॉज पोर्ट नंबर विल बी क्लोज्ड एंड ट्रैफिक वॉन्ट बी अलाउड. ओके, व्हाट इज द पोर्ट नंबर फॉर डीएनएस? एनीवन? यस, 53. 53 इज द डिफॉल्ट पोर्ट फॉर द डीएनएस. अब इसके अंदर बहुत सारे प्रोटोकॉल्स आते हैं, टीसीपी, यूडीपी, आईसीएमपी, उनके अलग अलग होते हैं, ठीक है, बट फॉर डिफॉल्ट डीएनएस वर्क्स ऑन पोर्ट नंबर 53. नेक्स्ट इज डेटाबेस. डेटाबेस का क्या होता है पोर्ट नंबर? डेटाबेस का पोर्ट नंबर हम लोग डायरेक्टली ऐसे नहीं कह सकते हैं, हमको चाहिए होता है कौन सा सर्विस डेटाबेस में रन कर रहा है. सो लेट्स अज्यूम दैट इट रन्स माई सीक्वल. अब क्या होगा इसका पोर्ट नंबर? एनी वन ऑफ यू? नो, द डिफॉल्ट पोर्ट फॉर माई सीक्वल इज 3306. ये हम बेसिक एग्जाम्पल्स ले रहे हैं, आपको पूरा का पूरा पोर्ट नंबर याद करना होगा जब हम मॉड्यूल्स के थ्रू जाएंगे स्कैनिंग में, बिकॉज यू नीड टू मेमोराइज ईच एंड एवरी पोर्ट नंबर. बिकॉज वंस यू स्टार्ट स्कैनिंग अबाउट वल्नरेबिलिटीज, आपको ये जानना जरूरी होगा कि कौन से चीज को आपने स्कैन किया तो वो कौन से पोर्ट नंबर पे रन कर रहा होगा. आप बाद में बुक्स या तो पीडीएफ खोल के आप चेक नहीं कर सकते, यू नीड टू मेमोराइज एवरीथिंग. वेयर कैन वी गेट लिस्ट ऑफ पोर्ट नंबर्स? इट्स मेंशनड इन द मॉड्यूल, स्कैनिंग मॉड्यूल, आई विल लेट यू नो दैट. ठीक है, सो जैसे ही ये सारे के सारे पोर्ट नंबर्स हैं 25465533306, वैसे ही अपाचे, आईआईएस, एसएसएल, एफटीपी का भी पोर्ट नंबर होता है. ठीक है, बस ये एग्जांपल था. आई थिंक everyone are pretty clear that what exactly is a port number, correct? Any confusions in port number and services running on that? Yes, no? It's clear? Any doubts? Okay, so till now we discussed about port numbers, IP addresses. तो इससे हमको क्या चला पता? Anyone of you? कि पोर्ट नंबर ओपन नहीं होगा तो वो सर्विस काम नहीं करेगा, पोर्ट नंबर ओपन होगा तभी वो ट्रैफिक काम करेगा, ट्रैफिक अलाउ होगा, करेक्ट? तो अगर मैं चाहता हूं वेबसाइट हैक करना कोई, और मेरा टारगेट है कि मैं अपाची सर्वर हैक करना चाहता हूं, यानी कि मेन वेबसाइट, जो मेन ट्रैफिक जहां से आता है, तो मेन ट्रैफिक कौन से पोर्ट से आता है? एनी वन ऑफ यू? मेन ट्रैफिक कम्स फ्रॉम विच पोर्ट नंबर? द फ्रंट एंड ट्रैफिक, यस, 80 और 8080, HTTP
और HTTPS, ये मेन है। तो अगर मैं चाहता हूं वेबसाइट हैक करना या तो फ्रंट एप्लीकेशन हैक करना, तो मुझे ये पोर्ट नंबर्स को वेरीफाई करना होगा दैट इट्स ओपन और क्लोज्ड, करेक्ट। अगर ये क्लोज हुआ तो आप वेबसाइट को एक्सेस नहीं कर पाएंगे, अगर ये ओपन हुआ तब ये वेबसाइट को एक्सेस कर पाएंगे, राइट। एंड सेम थिंग हैपन्स फॉर द हैकर्स ऑल्सो, इफ पोर्ट नंबर 80 और 8080 इज नॉट ओपन देन इट्स नॉट पॉसिबल टू हैक, ओके। सो अब हमारा क्या काम है, फर्स्ट थिंग वी नीड टू चेक एंड स्कैन द आईपी एड्रेस, देन वी नीड टू गेट द लिस्ट ऑफ पोर्ट नंबर्स, देन वी नीड टू गेट द लिस्ट ऑफ ओपन पोर्ट्स, क्लोज्ड पोर्ट्स, एंड देन वी नीड टू अंडरस्टैंड व्हाट सर्विसेज आर रनिंग ऑन व्हिच पोर्ट नंबर। ऑफ कोर्स इट इज पॉसिबल टू चेंज द पोर्ट नंबर्स, मैं चाहूं तो DNS सर्विसेज को 25 पर रन कर सकता हूं और मेल सर्विसेज को 53 पर रन कर सकता हूं, ये पॉसिबल है। तो इसलिए हमको एक चीज वेरीफाई करना जरूरी है कि डिफॉल्ट पोर्ट नंबर्स पे भरोसा करने से अच्छा है कि लेट्स स्कैन कि कौन से पोर्ट नंबर पे कौन से सर्विसेज रन हो रहे होते हैं, ठीक है। दिस इज द सेकंड थिंग। थर्ड इज ऑपरेटिंग सिस्टम नेम, वी नीड टू स्कैन द पर्टिकुलर आईपी एड्रेस ताकि हमको ये चल जाए पता कि वो कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो रन हो रहा है वहां पे उस सर्वर पे, दैट वी नीड टू फाइंड आउट। एंड द लास्ट वन इज ट्रेस रूट। सो एनी वन ऑफ यू एनी आइडिया अबाउट इज ट्रेस रूट, what is trace route? Yes, network path or routing path. Let's take example. मैं इंडिया में हूं, I'm in India and I'm browsing Facebook. So Facebook's servers are located in India as well as located in US, Europe and other countries. Correct? Sometimes my traffic goes through the US servers. So when I hit facebook.com in my browser, जब मैं facebook.com अपने browser में खोलता हूँ, सबसे पहला request कहाँ जाता है traffic का? Any one of you? जब मैं facebook.com open करूँगा, तो पहला request कहाँ जाएगा? पहला request जाएगा मेरे router पे। मैं अगर वाईफाई यूज कर रहा हूँ, ब्रॉडबैंड यूज कर रहा हूँ, तो पहला रिक्वेस्ट कहाँ जाएगा? मेरे राउटर पे, करेक्ट। द फर्स्ट रिक्वेस्ट विल बी सेंड टू माय राउटर, फ्रॉम माय राउटर इट विल बी सेंड टू माय इंटरनेट प्रोवाइडर, ओके। द इंटरनेट प्रोवाइडर फ्रॉम विच आई एम टेकिंग दी सर्विसेज, या ISP, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, मे बी इट्स रिलायंस, maybe it's Airtel, maybe it's Vodafone Idea, it doesn't matter. After ISP, it will be sent to the servers of Facebook. Ab India se US ke liye multiple traffic sources hote hain, multiple filtrations processes hote hain, from A server to B, B server to C, C server to D. Ye jo route ho gaya, which started from my laptop till the Facebook server, उस बीच जो भी पाथ होता है नेटवर्क, जिस पाथ से नेटवर्क ट्रैवल किया है, वो ट्रैफिक ट्रैवल किया है, दैट इज दैट पाथ इज नोन एज द नेटवर्क पाथ, द नेटवर्क रूट। ट्रेस रूट इज नोन एज ट्रेसिंग द रूट ऑफ द पर्टिकुलर नेटवर्क और ट्रैफिक, वो किस पर्टिकुलर पाथ और रूट से गया है, इस चीज को पता लगाने के लिए हम उसके रूट को ट्रेस करते हैं, दैट इज नोन एज ट्रेस रूट। सो दीज थिंग्स वी विल बी फाइंडिंग राइट नाउ। So let's have a practical on this. To have a practical, ये सारे सारे चीजें जो है हम एक बहुत ही पॉपुलर टूल की हेल्प से कर सकते हैं, that is known as Nmap. Nmap stands for network mapper. Nmap stands for network mapper tool. This tool is available for Windows as well as Linux. Okay? Yeah, also available in Parrot. Okay? अगर किन्हीं के पास अभी Nmap installed नहीं है, so let me share the download link, just wait for a moment. ये Nmap tool आपके tools के zip folder में module number scanning में, यानी कि I think second module में आपको ये मिलेगा scanning में, and inside the folder named as Nmap.
This is the IP address. Sorry, this is the link for downloading the NMAP. So let's have practical on the scanning network. With the help of NMAP, we will be scanning for IP address and all the information like port number, services running, etc. हम कोई भी टारगेट पिक कर सकते हैं, ठीक है? Let's wait for some time. Okay, let's start. So we are into our system. अब यहाँ पे हमको I think Windows 10 का use करना होगा. Okay, let's close this. So let's log into our Windows computer. इसमें आप Windows का कोई भी version use कर सकते हो. You can use Windows 7, Windows 8, Windows 10. Okay, so this is the network mapper tool. Okay, मैं इसको full screen कर लेता हूँ. NMAP is a software. Okay, इसका link मैंने अभी live chat में share किया है. NMAP. Okay, this is how NMAP looks like. ये एक बहुत ही simple सा tool है, but बहुत ही advanced भी. Because information इसमें आपको बहुत मिलेंगे आपके टारगेट के बारे में. इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूं मैं. Let's increase the size of the window. Okay. So यहाँ पे हमको अब टारगेट डालना पड़ेगा. टारगेट के लिए सबसे पहला चीज ये है कि यू नीड टू सेलेक्ट सम वेबसाइट, ठीक है? So obviously don't select the big websites like Google, Facebook and all those because they are big and huge companies. And it will take months to scan a particular target like those. So, एक simple सा target select करते हैं, okay? Let's take example of certifiedhacker.com. ये एक website है जो कि EC Council के लिए की तरफ से है for testing and scanning purposes. Certifiedhacker.com. मैंने इसका IP address भी नहीं डाला, मैंने सीधे domain name डाल दिया. It will automatically scan the IP address, okay? Now, this is the target. बॉक्स यहां आपको टारगेट का नाम डालना है. दिस इज द प्रोफाइल. व्हाट इज दिस प्रोफाइल? बेसिकली इज अलग अलग लेवल के स्कैनिंग होते हैं. अभी हम लोग जो करेंगे वो करेंगे इंटेंस स्कैन. यहाँ पे हमको पूरा पूरा इंफॉर्मेशन मिल जाएगा 100% ए टू जेड. उसके बाद आता है यूडीपी स्कैन, टीसीपी स्कैन,
नो पिंग, पिंग, क्विक स्कैन, इसके बारे में बाद में एक्सप्लेन करूंगा मैं, वो इंडिविजुअल स्कैनिंग के लिए ये प्रोफाइल्स यूज किए जाते हैं. इट इज यूज फॉर इंडिविजुअल स्कैन फॉर स्पेसिफिक इन्फॉर्मेशन. राइट नाउ विल बी यूजिंग इंटेंस स्कैन. ओके, सो एंड दिस इज द कमांड. What this, what is, what, why this command is showing here? Because जब आप इसको Linux में use करोगे, yes, nmap is also available for Linux, like Parrot and Kali and Backtrack. तो उसमें आपको nmap का GUI version नहीं होता है. This is a GUI version. What is a GUI? Any one of you? Yeah, graphical user interface. Now in the Linux, majority of the softwares are built on CLI. What is CLI? Command line interface. Okay. So in the command line interface, everything you need to do with the help of commands only. तो ये nmap के GUI tools में इसलिए command भी mention हो जाता है, ताकि आप Linux में जब काम करो ये command copy करके paste कर दो. nmap hyphen t4 hyphen a hyphen v name of the target. Okay. T4 stands for thread 4, A stands for scan the operating system details also, V versions and the target name. जब मैं enter करूंगा यहाँ पे, you will see that starting nmap at this time और scanning जो है वो चालू हो गया है. And you can see it is searching for every information. हमको यहाँ पे IP address मिल चुका है 162.241.21611 और यहाँ पे आप port number को scan कर रहा है. So let's wait for the scan to be finished. मुश्किल से 3 से 4 मिनट लगेंगे इसको फिनिश होने में. Let's wait for that.
Okay, so the scanning is now done. So let me explain you what data we got here. Okay. So let's start from the beginning. So once we started, executed the command nmap, पहले तो हमको information मिल गया that the IP address is 162.241.216.11. Okay. And then it started discovering the open ports. Okay. Like port number 995. 110, 993, 53, 143, 21, and so on. So right now we don't know what kind of services are running on these port numbers, but let's go below and then we'll start seeing that this is the host name. Yani ki ye bluehost.com pe hosted hai. Bluehost ek hosting cloud service provider hai. I hope many of you know about this. So, iske baad we can see that what kind of services are running on which port number and the version of the particular service. ठीक है? So, port number 21. Okay? Port number 21, protocol TCP. State is open, which means FTP services are open and currently accepting all the traffics, and the version of the FTP is pure FTPD. Then just like that, SSH, it's also open. SMTP, what is SMTP? The mail protocol, the mail port, that is also open using version 4.94.2. Then this particular domain, the DNS, jo 53 port number pe tha, DNS services, that is also open. फिर 80 पोर्ट नंबर जो कि HTTP का होता है, अपाचे का, तो ये भी ओपन है. देन 110 जो कि होता है POP3 का, जो भी मेल के लिए होता है, वो भी ओपन है. वैसे ही IMAP, ये भी ओपन है मेल्स के लिए. जस्ट लाइक दैट, फिर से मेल सर्वर का, सॉरी SSL सर्वर का, SSL सिक्योर सॉकेट लेयर, HTTPS वाला 443, वो भी ओपन है. जस्ट लाइक दैट, ये सारे के सारे पोर्ट नंबर्स जो कि ग्रीन हैं, वो ये शो कर रहा है कि वो ओपन है. अब जैसे कि मैंने MySQL का एक्सप्लेन किया था डेटाबेस का, 3306, वी कैन सी इट्स आल्सो ओपन एंड डेटाबेस कनेक्शन भी ओपन है. ठीक है, वैसे ही HTTP भी ओपन है, 8008. ओके, सो ये जो है, ये आपको ये चीज शो कर रहा है कि व्हाट काइंड ऑफ पोर्ट नंबर्स आर देयर, ओपन पोर्ट्स, क्लोज्ड पोर्ट्स, फिल्टर्ड पोर्ट्स, और कौन कौन से सर्विसेज रन हो रहे हैं उन पर्टिकुलर पोर्ट नंबर्स पे, दैट वी आर एबल टू फाइंड आउट नाउ. ओके, आफ्टर दैट दीज आर सम एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन एंड ऑल. नेटवर्क डिस्टेंस इज 16 हॉप्स, ये ट्रेस रूट का है कि ये 16 टाइम्स हॉप कर रहा है. ठीक है, यही ट्रेस रूट का मैं डिस्कस कर रहा था. पहला आई पी एड्रेस है, ये मेरा आई पी एड्रेस है. ठीक है, देन ये आई एस पी का आई पी एड्रेस है, देन ये लोकल आई पी एड्रेस है, देन ये एक और आई पी एड्रेस है, देन ये पर्टिकुलर आईपी एड्रेस से फिर जा रहा है, हो के कहीं ओवरसीज होगा, कोरल वन, देन ये फिर कोई लोकल एड्रेस पे जा रहा है, देन ये फिर कोई बाहर के एड्रेस पे आया, Cyrus1.net, फिर एक और आईपी एड्रेस पे हॉप किया, यूनिफाइड लेयर, एंड लास्टली जाके ब्लू होस्ट पे आ गया जो कि certifiedhacker.com का आईपी एड्रेस है. सो ये 16 टाइम्स हॉप किया, स्टार्टिंग फ्रॉम माई लैपटॉप टिल द सर्वर. ये ट्रेस रूट बहुत ही जरूरी होता है. ठीक है, so these are the informations which we are able to get in here. Or operating system ka bhi humko chal gaya pata ki ye Linux operating system use kar raha hai, jo ki uptime hai 30 din se, 30 din ke baad, 30 din ke andar ye kabhi shutdown nahi hua hai. Theek hai, so ye information jo aapko mil gaya abhi, ye information bahut hi useful hota hai. Theek hai, ab ye hum ports aur hosts pe aate hain. Green one means port is open, red one means it is closed or filtered. Filtered matlab कि कंफर्म नहीं है कि वो ओपन है कि क्लोज है, बट कुछ ऐसे सिक्योरिटीज हैं जो कि स्कैन करने से एनमैप को रोक दे रही हैं, ब्लॉकिंग एनमैप पैकेट्स. तो ये कंफर्म नहीं हो पा रहा है कि वो ब्लॉक्ड हैं कि क्या है. सो अल्टीमेटली इसको हम क्लोज ही मानते हैं. सो 21, 22, 26, 53, 80, 110, 143, 443, 587, 993, 995, 2000, 222, एंड दीज आर ओपन. ऑल दीज पोर्ट नंबर्स आर ओपन. टोपोलॉजी में हम देख सकते हैं ट्रेस रूट का. ओके, स्टार्टिंग फ्रॉम लोकल होस्ट टिल द पर्टिकुलर सर्वर, कैसे ये
ए पॉइंट से बी पॉइंट जा रहा है 16 टाइम्स हॉप करके. देन वी हैव द होस्ट डिटेल्स, स्टेट इज अप, 17 पोर्ट्स ओपन हैं, 4 पोर्ट्स फिल्टर्ड हैं, 979 पोर्ट्स जो हैं वो क्लोज्ड हैं. टोटल 1000 पोर्ट स्कैन हुआ था. अप टाइम, लास्ट बूट हुआ था ये अक्टूबर 31st को, दिस इज नवंबर दिसंबर, तो हाँ एक महीने पहले. इसका IPv4 एड्रेस है, IPv6 एड्रेस बिल्कुल नहीं है, मैक एड्रेस अवेलेबल नहीं है, होस्ट नेम है certifiedhacker.com, ठीक है, और जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसका नाम है सिस्को यूनिफाइड कम्युनिकेशन मैनेजर UIP एडाप्टर एक्यूरेसी ये है, और ये लिनक्स बेस्ड ही है आई गेस. तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है, ठीक है. सो किसी को कोई डाउट है एनमैप में? Anyone, any doubts in the nmap? Error. That error is because you might not be having an adapter in your system. अगर आपके में adapter नहीं है तो आप कैसे कर सकते हो? Bomb sign is nothing. वो ऐसे ही है. It doesn't mean anything. Yes, you can look, but the data won't be accurate. You can also look for Google FB and all, but ये confirm नहीं है कि data आपका accurate होगा because they use technologies to show fake data, fake information. This is the IP address. Confirm or not confirm, ऐसा कुछ नहीं होता यहाँ पे, यही IP address है. No, if port number is closed, we cannot open it or not access it. It's not possible. ये जो चीज़ है ये backend से ही होता है. अगर port number closed है, तो कोई उसमें ना आ पाएगा ना बाहर जा पाएगा. Host details. This is host details like the host is up. यानी कि जो server है वो up है. 17 ports हम लोग को यहाँ पे open मिले हैं. 4 ports हम लोग को filtered मिले हैं. यानी कुछ security है और हम लोग उसके अंदर नहीं जा पा रहे हैं. 979 पोर्ट्स जो हैं वो क्लोज्ड हैं. टोटल 1000 पोर्ट्स स्कैन हुए थे. लास्ट टाइम अप टाइम इसका ये था और अक्टूबर 31st को ये लास्ट टाइम ये रीबूट हुआ था, ठीक है. IPv4 एड्रेस ये है, होस्ट नेम्स हैं और ये ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम है सर्वर का. एनीथिंग एल्स? Data is not accurate for Facebook and Google. You cannot do anything to Facebook, Google. Don't stuck on Facebook, Google and these websites. आप लोग 2 साल भी पढ़ लें तो आप उन websites को कुछ नहीं कर पाओगे. ओके, सो ये सिर्फ 10% है स्कैनिंग का. ओके, ये एनमैप जो है ये सिर्फ 10% है स्कैनिंग का. वी विल बी डूइंग फ्यू मोर अदर स्कैनिंग्स विद द हेल्प ऑफ अदर टूल्स आल्सो, देन यू कैन जस्ट गेट द एक्यूरेट डेटा. अगर 5 सॉफ्टवेयर्स में से 4 सॉफ्टवेयर्स यही ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम बता रहे हैं तो यही होगा ऑब्वियसली, बिकॉज एक्यूरेसी जो है वो हाई है. कोई भी 100% एक्यूरेट नहीं होता है, करेक्ट, बिकॉज ये जो है ये स्कैनिंग चल रहा है. Based on the packets which we are sending, based on the request and the response we are getting, these softwares guess the data. ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम जरूरी नहीं है कि वही एक्यूरेट हो, बट बाकी डिटेल्स जैसे IPv4 एड्रेस जो है वो सेम होगा, ओपन पोर्ट जो है वो भी सेम होगा, उसमें कोई गलत नहीं होगा. गलत क्या हो सकता है? ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम. यस, इट डिपेंड्स. अगर आपने सर्च किया आपको ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम नहीं आया, पॉसिबल है, बिकॉज ऑपरेटिंग सिस्टम का जो गेस करने का जो तरीका है वो डिपेंड करता है सिस्टम टू सिस्टम, नेटवर्क टू नेटवर्क. ठीक है, मैंने अभी iLab से किया है जो कि एक वर्चुअल सिस्टम है, तो मेरा अलग डेटा आया यहाँ पे. अगर आप अपने से करोगे आपका डेटा अलग आ सकता है ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए सिर्फ, बाकी डेटा आपका अलग नहीं होगा. एवरीथिंग विल बी सेम एक्सेप्ट द ऑपरेटिंग सिस्टम. Okay, so this is NMAP, the network mapper tool. Okay.
let's close this. No need to save. Let's see what others tool you have. Okay. Let's check the other two. Yeah, Nmap is also available in Parrot as a Linux CLI based. Okay. So right now we did a practical on Nmap. Let's now start the other practical with other software. Okay. Now suppose आप किसी नेटवर्क में बैठे हुए हो, कनेक्ट, यू आर कनेक्टेड टू अ नेटवर्क एंड देर आर फ्यू अदर्स यूजर आल्सो इन द सेम नेटवर्क. फॉर एग्जांपल आप ऑफिस में हो और 50 यूजर्स हैं वहां पे आपके साथ, आप ही के नेटवर्क में कनेक्टेड है. या तो आप कहीं वाईफाई कनेक्शन, आप कहीं का वाईफाई यूज कर रहे हो, हॉटस्पॉट यूज कर रहे हो एंड देर आर फ्यू अदर यूजर्स आल्सो कनेक्टेड इन द सेम नेटवर्क एंड आप चाहते हो कि आप वाकियों के आईपी एड्रेसेस को स्कैन कर सको. यू वॉन्ट टू फाइंड आउट अबाउट अदर यूजर्स who are connected in the same network. तो इस केस में हम लोग IPs को स्कैन कर सकते हैं अपने लैपटॉप कंप्यूटर के हेल्प से by connecting inside the same network. For that we have different processes and tools available. So let's have a look on Angry IP scanner. So ये ऐसा फोल्डर दिखता है टूल्स का. जब आप अनजिप करोगे ऐसा ये फोल्डर दिखता है. लैब प्रीरिक्विजिट्स में कुछ नहीं है, सो देयर इज नो नीड टू ओपन दिस पर्टिकुलर फोल्डर. स्टार्ट होता है मॉड्यूल नंबर 2 से, ठीक है. मॉड्यूल 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 up to 20 यू नीड टू एक्सट्रैक्ट एवरी फोल्डर. अब जैसे एनमैप के लिए आपको आना होगा स्कैनिंग नेटवर्क्स में, स्कैनिंग टूल्स में, और यहाँ पे आपको एनमैप मिल जाएगा, ठीक है. तो एनमैप का प्रैक्टिकल हम लोगों ने देख चुका है, अब हम देखेंगे एंग्री आईपी स्कैनर. So let's find out where the tool is. ओके, सो हियर इज द एंग्री आईपी स्कैनर. ओके, सो हमारे पास दो वर्जन्स अवेलेबल हैं. लेट्स स्टार्ट विद दिस वन. पैरेट, नो पैरेट इज नॉट हैविंग दिस मच ऑफ थिंग्स. पैरेट इज अ सीएलआई बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम. यस, यू कैन एक्सट्रैक्ट द टूल्स आफ्टर क्लास. Make sure antivirus is switched off and the guidelines you must follow, which I explained in the sessions earlier. So main yahan pe angry ip scanner maine yahan pe install kar liya hai. Let us run this angry ip scanner. Ab kya main karunga, ab main scanning chalu karunga. Mujhe ek ip ka range dena hoga, theek hai. To mera ip address hai 10.10.10.0 और आईपी एड्रेस का रेंज होता है 255 तक, या 254 कह सकते हो, या 256 कह सकते हो. जीरो से स्टार्ट जो करते हैं उनके लिए 256 हुआ, वन से स्टार्ट करते हैं उनके लिए 255 हुआ. ओके, तो मैंने आईपी एड्रेस का रेंज दे दिया फ्रॉम हेयर टिल हेयर. अब इन रेंजेस के बीच में जितने भी यूजर्स होंगे आईपी एड्रेस से कनेक्टेड, जैसे कि 10.10.10.1 से कोई कनेक्ट हो सकता है, .5 से कोई कनेक्ट हो सकता है, .100 से कोई कनेक्ट हो सकता है, .150 से कोई कनेक्ट हो सकता है, .250 से कनेक्ट कोई हो सकता है, तो वो जो भी यूजर होंगे उनकी डिटेल्स हमको यहाँ मिल जाएंगे, ठीक है. तो मैं स्टार्ट करता हूँ स्कैनिंग. तो स्कैनिंग कंप्लीटेड हो गया है, आईपी रेंज हो गए, इतने होस्ट को स्कैन किए हैं, अलाइव उसमें से 7 है, यानी कि 7 यूजर्स जो है वो अलाइव है, यानी कि 7 लोग ऐसे हैं जो वो सिस्टम को यूज कर रहे हैं, द ग्रीन वन. 10.10.10.9 ये उबुंटू का है. आई गेस यू मे नो अबाउट द उबुंटू सिस्टम. उबुंटू भी एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, करेक्ट. मैं इस पर अगर डबल क्लिक करूँ
तो मुझे और इन्फॉर्मेशन जो है इसके बारे में मिल जाएंगे। तो मुझे इतना चल गया पता कि इसका आईपी एड्रेस ये है 10.10.10.9 है और ये यूजर जो है ये अलाइव है, यानी कि ये उस नेटवर्क में कनेक्टेड है। अच्छा कुछ एरर आ गया यहाँ पे, लेट मी स्टार्ट अगेन, जस्ट वेट। Okay, so let's close this and let's scan again. Yes, IP address change हो सकता है। अगर आप अपने इंटरनेट से डिस्कनेक्ट हो जाओ, वाईफाई ऑफ कर दो, नेट ऑफ कर दो, दोबारा आप कनेक्ट हो गए तो IP तो चेंज हो ही जाएगा। दो तरह के IP होते हैं, स्टैटिक IP address, डायनेमिक IP address। स्टैटिक IP address ऐसा IP address होता है जो कि चेंज नहीं होता है, आपने मे भी उसको खरीद लिया हो, जैसे कि सर्वर्स करते हैं, होस्टिंग प्रोवाइडर्स करते हैं। अगर आपने कोई स्टैटिक आईपी एड्रेस नहीं परचेस किया है तो आपका आईपी एड्रेस हर 5-10 मिनट पे चेंज हो सकता है। तो ये ग्रीन वाले जो हैं ये अलाइव सिस्टम है, एक Ubuntu है, एक विंडोज़ है, एक कोई गूगल गुड शॉपिंग करके है सर्वर, आई थिंक ये विंडोज सर्वर का है 2019 का, ये सर्वर 2016 है, बाकी सर एक बंद है, कोई अलाइव नहीं है। एक एंड्रॉइड था शायद, हाँ एक एंड्रॉइड है, ठीक है ये अलाइव दिखा तो नहीं रहा, मे बी ये शट डाउन होगा, बट ये अलाइव है, ठीक है। तो ये हम लोगों ने यूजर्स के आईपी एड्रेस जो है पता लगा लिए कि कौन कौन से यूजर्स जो हैं यहाँ पे। गॉट इट, दिस इज एंग्री आईपी स्कैनर। This is the scanning part. हम लोगों ने यहाँ पे इन्फॉर्मेशन पता लगाया है, वो तो बाद में देखा जाएगा कि इन सिस्टम को कैसे हैक किया जाए, कैसे इस पे कंट्रोल गेन किया जाए, वो बाद का बात है ना। After vulnerability analysis and system hacking, we'll see all those things. Here we are gathering all the information. तो स्कैनिंग का जो सबसे मेजर पार्ट था जो कि हम लोगों ने डिस्कस किया था, क्या क्या था वो? पोर्ट नंबर का वो स्कैन करना हो गया, सर्विसेज और क्या क्या डिफरेंट डिफरेंट सर्विसेज हैं जो पोर्ट्स रन हुए हैं वो हो गया, ऑपरेटिंग सिस्टम का नेम और ट्रेस्ड इन्फॉर्मेशन। ये होते हैं स्कैनिंग के कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जो कि हम लोगों ने अभी डिस्कस कर लिया, ठीक है। अब इसी चीज को पता लगाने के अलग अलग तरीके हैं जो कि आपको लैब मैनुअल्स में मिलेंगे, ठीक है। लैब मैनुअल्स के थ्रू जाओ और अलग अलग सॉफ्टवेयर के हेल्प से सेम इन्फॉर्मेशन आपको पता लगेगा, तो वो आप एज अ प्रैक्टिकल करो। मैक्सिमम टूल्स आपके स्कैनिंग के लिए विंडोज में अवेलेबल है, ठीक है। लेट मी शो यू, सॉफ्टवेयर को आप एक्सट्रैक्ट करो, दिस इज द फोल्डर, इसको आप एक्सट्रैक्ट करोगे तो आपको ऐसे फोल्डर्स और मिलेंगे अंदर, एंड यू नीड टू डील विद द स्कैनिंग नेटवर्क्स। आपको CHV11 मॉडल नंबर 3 के स्कैनिंग नेटवर्क्स के टूल्स मिलेंगे, इसके अंदर जाओगे तो आपको ये सारे टूल्स मिलेंगे, ओके। बैनर ग्रैबिंग, नेटवर्क डिस्कवरी, पैकेट क्राफ्टिंग, पिंग स्वीप, प्रॉक्सी टूल्स, स्कैनिंग टूल्स, हर एक टूल्स को एक एक बार यूज करके देखो। इन टूल्स को यूज करने में कोई हार्म नहीं है, कोई इश्यूज नहीं होगा। हार्म कब है? जब आप टूल्स सिस्टम हैकिंग, मालवेयर, स्निफिंग, सोशल इंजीनियरिंग, इन सब फोल्डर्स में से बिना कोई गाइडेंस के अगर आप यूज करते हो तो आपके सिस्टम को नुकसान पहुंच सकता है। सो डू नॉट ट्राई टू यूज एनी सॉफ्टवेयर विदाउट प्रॉपर गाइडलाइंस। जब उस टॉपिक पे पहुंचेंगे तभी उन टूल्स को आप यूज करना। राइट नाउ एक्सट्रैक्ट द CH टूल्स, स्विचिंग ऑफ योर एंटीवायरस, देन एक्सट्रैक्ट द स्कैनिंग नेटवर्क्स टूल्स एंड यू कैन स्टार्ट डूइंग प्रैक्टिकल इन योर विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम। स्टार्ट फ्रॉम Nmap, एंग्री आईपी स्कैनर्स, देन
Nmap is done, angry IP scanner is done. And tools like these, NetScan Tool Pro, Colasoft, Visual Ping Tester, OP Utils, all these tools are similar to the Angry IP scanner. Har ek tool ka 10-10 alag alag aur version hota hai. Same cheez aur 10 alag softwares bhi kar sakte hain. There is no harm to check each and every tool, right? Har ek tool ko check karne mein koi harm nahi hai. Aap information ko aur validate kar sakte ho. That is the profit in that. So that's for the scanning, okay? So scanning ko aap log as a practical karo after this class ends. And the other thing is, I will be uploading the tutorial video on how to install Parrot operating system on VMware inside Windows. Jisko main aaj ke sessions ke saath hi upload karunga. Okay? Yes, jo PDF labs hain, us labs PDF ke through aap practicals jo hai start kar sakte ho aaj se scanning ka. Theek hai? Jo Linux ke liye rahenge usko mat karna, jo Windows ke liye hain unko aap start kar sakte ho. From footprinting aap kar sakte ho. Footprinting mein bahut sare tools hain. Like footprinting में आपका टूल है डार्क वेब footprinting, यहाँ पे टॉर ब्राउजर भी दिया हुआ है आपका. ईमेल ट्रैकिंग के लिए आपका ईमेल ट्रैकर प्रो दिया हुआ है आपका. footprinting में यू विल बी हैविंग फोका. गिटहब्स के टूल्स भी हैं, ट्रेसरूट के टूल्स भी हैं, वेब स्पाइडर टूल्स भी हैं. पूरे वेबसाइट को कॉपी करने के लिए HTTrack वेबसाइट कॉपीयर भी. तो ये सारे विंडोज के टूल्स के हेल्प से आप प्रैक्टिकल कर सकते हो अपने PDF के थ्रू जाके. ठीक है, kindly wait for the video to be uploaded. जो भी version install करना है उसमें मैंने explain कर दिया हो. Okay? Okay. So that's it for today's session, everyone. You can now leave the class. Okay? जो recording pending होगा वो आज upload हो जाएगा with today's session and the tutorial video. जितने भी लिंक्स का डिस्कशन है, जितने भी लिंक्स आपको चाहिए वो मैं ग्रुप में शेयर कर देता हूँ वन मोर टाइम. ओके, एंड सेव दैट लिंक. बार बार लिंक जो है वो सेंड करना पॉसिबल नहीं है, सो काइंडली अगर आपको एक बार लिंक मिला तो उसको सेव कर लो. सो दैट्स इट फॉर टुडेज सेशन एवरीवन. यू कैन नाउ लीव द क्लास एंड हैव अ गुड डे अहेड. थैंक यू, बाय बाय.